बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आज मैं आपको एसिफाइल के बारे में तफसील से बताऊंगा। एसिफाइल का फार्मूला दो एक्टिव इंग्रेडिएंट्स पर मुश्तमिल है। इसमें एसिफाइलिन, पेप्राजीन और डाइफेनहाइड्रामाइन होता है। ये बच्चों को खांसी और ज़ुकाम की सूरत में आम तौर पर इस्तेमाल करवाया जाता है और ये नॉर्मली हर घर में मौजूद होता है। एसिफाइल में मौजूद एसिफाइलिन चूँकि एक ब्रोंकोडायलेटर है जो कि ब्रोंकाइटिस, दमा और किसी दूसरी सांस की नाली की बीमारी की वजह से जब हमारी सांस की नाली नैरो हो जाती है तो एसिफाइलिन उसको रिलैक्स करने के लिए इस्तेमाल होता है। और डाइफेनहाइड्रामाइन जो है ये एलर्जी की तमाम अलामात यानी छींकों, खराश और रनी नोज़ के लिए इस्तेमाल होता है। तो ये दो फार्मूलों का मजमूआ सिरप जो कि एसिफाइल के नाम से है, ये खांसी, सांस लेने में दुश्वारी, बहती हुई नाक को रोकने और छींकों के लिए इस्तेमाल होता है। और इसके साथ डाइफेनहाइड्रामाइन जो है इससे हल्के से सीडेटिव इफ़ेक्ट होते हैं। तो ये उन सीडेटिव इफ़ेक्ट की वजह से हल्की सी नींद के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। नौज़ायदा बच्चों को इसका चौथाई चम्मच दिन में 3 मरतबा हस्बे ज़रूरत दिया जा सकता है। 12 साल तक की उम्र के बच्चों को एसिफाइल का आधा चम्मच दिन में ज़्यादा से ज़्यादा 3 मरतबा दिया जा सकता है और 12 साल से बड़ों को इसका 1 चम्मच 3 मरतबा हस्बे ज़रूरत दिया जा सकता है। इसके साइड इफ़ेक्ट्स ज़्यादा सीवियर तो नहीं होते, मगर कभी कभार एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है और इसके रेगुलर इस्तेमाल से जिगर की ख़राबी के भी खदशात हो सकते हैं। इसलिए इसकी डोज़ और मिक़दार डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक ही लें। सांस की ज़्यादा तंगी वाले मरीज़ भी अपने डॉक्टर के मशवरे के मुताबिक ही इसकी रिकमेंडेड डोज़ ही इस्तेमाल करें। मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।